नमस्ते, वाव क्रिएशन चैनल में आप सभी का स्वागत है। छाती में, सीने में इस तरह से कफ जम जाता है, फेफड़ों तक कफ जम जाता है, तो उसके लिए व्यक्ति को सांस लेने में तकलीफ होने लगती है। पूरी तरह से खुलेगा नहीं, बंद रहेगा या फिर नाक में से पानी निकलता रहेगा। आपके सीने में बहुत ही भारीपन महसूस होएगा। आपकी श्वास नली में सूजन आ जाएगी। अगर आप डॉक्टर के पास एक्सरे करवाएंगे तो आपको पता चलेगा कि आपके फेफड़ों में भी सूजन आ गई है, कफ पूरी तरह से जम चुका है। कारण कई बार व्यक्ति को पीठ में भी दर्द होने लगता है और सीने में भी दर्द होने लगता है। बार कफ इतना ज्यादा जम जाता है कि सांस के साथ में ही उसकी आवाज भी आती है, यानी कि जैसे ही व्यक्ति सांस लेगा तो कफ की इस तरह से आवाज भी आती है। तो इस तरह की बहुत सारे लक्षण होते हैं जो हमें दिखाई देते हैं। लेकिन अस्थमा भी इससे हो सकता है, या अगर कोई अस्थमा का व्यक्ति होता है और उसको इस प्रकार से कफ जम जाता है, उसे श्वास लेने में तकलीफ हो रही है, तो ये समस्या और आगे बढ़ सकती है। ये तो कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो छाती के अंदर, सीने में, फेफड़ों में आपके बहुत ही ज्यादा एकदम से कफ बढ़ जाएगा। ऐसे लक्षण होते हैं जो आपको दिखाते हैं कि आपके सीने में कफ की प्रवृत्ति हो गई है, कफ जम गया है, आपकी श्वास नली बिल्कुल जाम हो चुकी है, आपको सांस लेने में भी तकलीफ होती है। लेकिन आज हम इस वीडियो में कुछ ऐसे उपाय करेंगे जो प्राचीन समय से चले आ रहे हैं। इनको करने के बाद आपको काफी आराम मिलेगा। अगर बहुत ही कम इस तरह की बीमारी है, आपको कफ थोड़ा सा ही जमा है, तो 100% इन उपायों को करने पर आपको आराम मिलेगा। इसके हम कारण भी जानेंगे कि ऐसा किस कारण से कफ जम जाता है। लेकिन जानकारी पसंद आने पर सबके साथ शेयर करें, वीडियो अच्छा लगने पर लाइक करें, और अगर नए दर्शक पहली बार चैनल से जुड़े तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। ये अब जान लेते हैं कि कफ जमने के ऐसे कौन कौन से कारण होते हैं। अगर आपको किसी चीज से एलर्जी होती है, जैसे कि कोई भी आप साफ सफाई कर रहे होते हैं, धूल मिट्टी को साफ कर रहे होते हैं, तो ऐसे में आपको एलर्जी हो जाती है और आपको इस तरह से सर्दी जुकाम होकर के कफ जम जाता है। पर आपको सर्दी जुकाम जो है कंटिन्यू बना रहता है, जैसे कि ठीक ही नहीं होता है, 8-10 दिन तक फिर बना रहेगा, फिर 2 दिन सही हुआ, फिर 8-10 दिन तक फिर बना रहेगा। तो ऐसे में सर्दी जुकाम बिगड़ने के कारण आपके कफ जो है गले तक, फेफड़े तक जम जाता है। कई व्यक्तियों को ठंडा प्रदेश ज्यादा रहता है, जिसके कारण ये समस्या होती है कि जैसे कोई ठंडे प्रदेश में ही रहते हैं तो उनको इस तरह से कफ की समस्या बन जाती है। अधिकतर जो कफ जमता है वो सर्दी के मौसम में होता है या फिर मानसून के मौसम में ही दिखाई देता है। लेकिन अगर किसी व्यक्ति को गर्मी में भी इस प्रकार की समस्या होती है तो यह समस्या बहुत खराब होती है। इसके लिए आपको जल्दी से उपाय करने चाहिए, क्योंकि गर्मी का सर्दी जुकाम जल्दी से सही नहीं होता है। ठंडे पदार्थों का सेवन ज्यादा करते हैं, आइसक्रीम ज्यादा खाते हैं, कोल्ड ड्रिंक ज्यादा प्रकार से एलर्जी होती है, उससे भी कफ ज्यादा बनता है। और किसी किसी व्यक्ति को ऐसी प्रवृत्ति होती है उसके शरीर की कि कफ की समस्या ज्यादा होती है, कफ ज्यादा बनेगा, जिसके कारण उसका कफ गले तक, फेफड़ों तक पहुंच जाएगा। वैसे तो ये समस्या वृद्धों के अंदर दिखाई देती है कि उनके फेफड़ों में इस प्रकार से सूजन आ जाएगी, उनके फेफड़ों के अंदर कफ जम जाएगा। जब भी वो इस तरह से सांस लेते हैं तो आवाज आने लग जाएगी, वो खर्राटे ज्यादा लेने लग जाएंगे और इस प्रकार की समस्या आपको दिखाई देगी। तो ये ज्यादातर तो वृद्ध के अंदर पाई जाती है। जैसे जैसे उम्र आपकी बीतती है आपको ये समस्या हो जाती है, लेकिन वृद्ध के अंदर भी आप इन उपायों को करके इससे बिल्कुल निजात पा सकते हैं। व्यक्ति का हवा पानी सूट न होने के कारण भी इस प्रकार की सर्दी जुकाम की समस्या बनती है और आगे जाकर वो कफ जम करके इस प्रकार से समस्या पैदा करता है। तो ये समस्या उस कारण से भी हो सकती है। हमारे छोटे बच्चे रहते हैं तब उनको बचपन में सर्दी जुकाम की समस्या होती है, सर्दी जुकाम बिगड़ जाता है, निमोनिया उनको हो जाता है, उस समय कवर हो जाता है, बिल्कुल निमोनिया सही हो जाता है। लेकिन जब बड़े होते हैं और उनकी उम्र जैसी जैसी बीतती जाती है उनको यह समस्या फिर पैदा होती है, क्योंकि जिनका बचपन में सर्दी जुकाम बिगड़ा होता है उन्हें कफ की प्रवृत्ति ज्यादा रहती है और ये फिर आगे बढ़ करके कफ जमने लगता है। इस तरह से उनके फेफड़ों तक कफ जमने लगता है। जमने की प्रवृत्ति को आप बिल्कुल भी हल्के में ना लें, क्योंकि कफ जम करके आगे और भी बहुत सारी समस्याएं पैदा करता है। जैसे व्यक्ति को अस्थमा हो जाएगा, सांस लेने में इतनी ज्यादा तकलीफ हो जाएगी, उनके ऑक्सीजन की कमी होने लगेगी शरीर में, और भी बहुत सारी बीमारियां लग जाती है। जैसे फेफड़ों के अंदर सूजन आ जाएगी, फेफड़ों के लंग्स के अंदर आपको दिखाई देगा जैसे कि वहां पर जालीदार बनने लग गया है। तो अगर आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो ये सब इस तरह से एक्सरे करेंगे, ईसीजी करेंगे, आपकी हार्ट बीट चेक करेंगे और बहुत सारे टेस्ट करवाएंगे। लेकिन अगर आप कुछ होम रेमेडीज को अपनाते हैं, अगर बहुत पुराना आपका इस प्रकार से हो चुका है तो उसे ठीक होने में भी थोड़ा समय लगेगा और आपको उसके साथ थोड़े परहेज भी करने पड़ेंगे। लेकिन अगर आपको ये समस्या जैसे कि थोड़े समय से ही बनी है या फिर बनना शुरू ही हुई है तो 100% आप इन उपायों से ठीक कर सकते हैं, आपको डॉक्टर के पास भी नहीं जाना पड़ेगा। पर हम 3 तरह के उपाय जानेंगे जिसे करने के बाद अस्थमा तक ठीक होता है, सांस लेने की तकलीफ होती है तो सही होती है, अगर आपकी
फेफड़ों में सूजन आ गई है, कफ जम गया है तो वो सही होएगा। आपको अगर किसी प्रकार से एलर्जी रहती है वो सही हो जाएगी। अगर आपके नाक के अंदर इस प्रकार से कुछ महसूस होता है आपको कि सांस लेने में दिक्कत होती है या आपको भारीपन लगता है, सीने में पीठ में दर्द होता है, ये सारी समस्याएं बिल्कुल सही हो जाएगी। जो 3 उपाय मैं बता रही हूँ, तीनों उपायों को आपको करना है, तभी जाकर आपको आराम मिलेगा। 3 प्रकार के उपाय है, जिसमें पहला उपाय है योग प्राणायाम, दूसरा उपाय है मसाज और तीसरा उपाय है डाइट। अगर आप इन तीनों को एक साथ शामिल करते हैं कि अगर योग भी करते हैं, साथ में डाइट भी ऐसी लेते हैं, कुछ चीजों का परहेज करते हैं और फिर कुछ एक्सरसाइज, कुछ मसाज करते हैं, तो आपका अस्थमा भी ठीक होता है, आपका कफ भी सही हो जाएगा और आपका फेफड़ों में सूजन आ रही है, आपको कफ जम गया है, वो बिल्कुल सही हो जाएगी। सभी जानते हैं कि योग बहुत ही ज्यादा फायदेकारी होता है सभी बीमारियों के लिए। अगर कोई भी व्यक्ति बीमार होने लगा है या बीमार नहीं भी है और अगर वो योग की तरफ जाता है तो आप खुद देखेंगे कि उसकी हर तरह की ग्रोथ होती है, उसकी सारी बीमारियां अपने आप सही होने लगती है। तो अगर आपको इस प्रकार की कोई समस्या होती है तो यहाँ पर आपको अनुलोम विलोम प्राणायाम करना चाहिए, कपालभाति प्राणायाम करना चाहिए और आपको श्वास लेना चाहिए और उसे धीरे धीरे करके छोड़ना चाहिए। जैसे क्या करना है, आपको धीरे से एक मुद्रा बनानी है, वायु मुद्रा। उसके बाद आपको एक लंबी सी सांस खींचनी है, उसे कुछ समय तक अपने अंदर ही रखना है और फिर हल्के से वापस उसे छोड़ देना है। अगर आप इस तरह से रोज सांस को थोड़ी देर अंदर रख करके छोड़ते हैं तो श्वास संबंधी सारी तकलीफें दूर होती है। ये एक नेचुरल तरीका है, प्राचीन तरीका है। इसे अगर आप करते हैं तो आपको काफी बेनिफिट मिलेगा। अगर आपसे धीरे धीरे करके ही अनुलोम विलोम प्राणायाम होता है या कपालभाति होता है, आप शुरुआत कीजिए, आप देखेंगे कि आप में काफी चेंज आया है, सांस की सारी तकलीफें सही हुई है। अगर आपको अस्थमा भी है पुराना से पुराना, वो बिल्कुल सही होने लगेगा। आपकी सांस लेने की जो तकलीफ है वो बिल्कुल सही होगी सिर्फ और सिर्फ प्राणायाम से। उसके साथ में आप 2 उपाय और करिए, आप देखेंगे कि आपको पुराने से पुराना सर्दी जुकाम ठीक हो गया है, किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन आपको प्रभावित नहीं करेगा, आपको एलर्जी तक नहीं होगी और जल्दी जल्दी जो सर्दी जुकाम बना है या बिगड़ चुका था वो भी बिल्कुल सही होने लगेगा। ये तो थी योग की बात। अगर आप इस तरह से योग को अपनाएंगे तो आप बहुत सारी बीमारियों को क्योर कर पाएंगे। तो ये सांस लेने की जितनी भी समस्या आपको मिलती है कि ऑक्सीजन पूरा नहीं पहुंच पाता शरीर के अंदर, वो भी बिल्कुल सही होएगा। अब हम दूसरे उपाय की तरफ बढ़ते हैं, डाइट। आपको कौन सी डाइट रखनी चाहिए जिससे कि आपकी कफ की जो प्रवृत्ति है वो भी कम हो, आपकी कफ ज्यादा बने वो भी सही हो, और अगर आपको कफ की समस्या हमेशा बनी रहती है तो वो भी बिल्कुल सही हो जाए, किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन को दूर करेंगे ये डाइट। हम यहाँ पे कुछ मसालों का प्रयोग करेंगे। अगर किसी भी व्यक्ति को श्वास संबंधी, कफ संबंधी किसी भी प्रकार का कोई संक्रमण है, अगर वो इस डाइट को अपनाएगा तो उसको सारे संक्रमण दूर होंगे। सबसे पहले जिस व्यक्ति को कफ ज्यादा जमता है, कफ की प्रवृत्ति होती है, उसे काली मिर्च का प्रयोग करना चाहिए। चाहे वो खाना खाता है उसमें सब्जी के अंदर वो काली मिर्च का प्रयोग करे, अगर आप सूप बनाते हैं तो उसमें आप काली मिर्च का प्रयोग करें, या फिर आप ऐसे ही काली मिर्च का पाउडर शहद के साथ में लीजिए। इस तरह से काली मिर्च का प्रयोग अगर आप ज्यादा से ज्यादा करेंगे तो आप श्वास संबंधी सारी तकलीफों से दूर रहेंगे, आपके कफ जो जमता है वो नहीं जमेगा। आप बहुत ज्यादा परेशान हो चुके हैं, बहुत सारे डॉक्टरी परामर्श ले चुके हैं, लेकिन अगर आप काली मिर्च का सेवन करते रहेंगे तो इस प्रकार की कोई समस्या आपको नहीं बनेगी। इस तरह से काली मिर्च को अपनी डाइट के अंदर आप ज्यादा से ज्यादा शामिल कर लीजिए। एक और उपाय है काली मिर्च का ही। अगर आप बहुत ही ज्यादा परेशान रहते हैं, कफ बहुत ज्यादा बनता है, कफ ज्यादा आपके फेफड़ों तक पहुंच जाता है, तो आपको क्या करना है, एक ऐसा उपाय है जो आपके कफ बनने की प्रवृत्ति को कम कर देगा और कफ बिल्कुल जड़ से ठीक कर देगा। आपको थोड़ा सा लेना है काली मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा लेना है दालचीनी का पाउडर, उसी में मिक्स करना है थोड़ा सा गुड़, में मिक्स करना है थोड़ा सा हल्दी पाउडर। चारों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए, काली मिर्च को, हल्दी को, गुड़ को और दालचीनी को, और फिर अच्छे से मिक्स करके उसकी आप गोली बना लीजिए। सप्ताह के अंदर 2 दिन आप इन गोलियों का सेवन करिए। अगर इस तरह से आप गोली बनाकर खाएंगे तो आप देखेंगे कफ जो जमता था वो बिल्कुल जमना बंद हो गया है। जड़ से आप इस बीमारी को ठीक कर सकते हैं इस उपाय से। लेकिन आजकल कोई भी घरेलू उपायों को सही ढंग से करता नहीं है और फिर रिजल्ट भी उनको नहीं मिलता। अगर आपको कफ ज्यादा बनता है, 3-4 चीजों की गोली बनाकर सप्ताह के अंदर अगर आपको कफ नहीं बनता है तो भी खाइए। आप देखेंगे कि आपका गला का संबंधी कोई संक्रमण नहीं होएगा, आपके फेफड़ों संबंधी कोई संक्रमण नहीं होएगा, आपको सर्दी जुकाम जल्दी से नहीं होएगा। तो ये बहुत ही आसान उपाय है, इसे अगर कोई भी व्यक्ति करता है तो उसे काफी बेनिफिट मिलेगा। लेकिन अगर कोई करना नहीं चाहता है तो वो अलग बात है। जैसे आप सप्ताह के अंदर 2 दिन इन गोलियों को लीजिए और अपने जड़ से इस चीज को ठीक करिए।
कफ जमना बिल्कुल सही हो जाएगा। आपको किसी डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि अगर आप ज्यादा से ज्यादा कफ सिरप का प्रयोग करेंगे या कोई सी मेडिसिन लेंगे तो वो साइड इफेक्ट करेगी। और अगर डॉक्टर के पास जाकर अगर आप एक्सरे करवाते हैं, बहुत सारा चेकअप करवाते हैं, तो उनका सिर्फ आपको पैसा खर्च करना रहेगा। अगर आप चाहते हैं कि आप वृद्ध भी हो चुके हैं, पुराने से पुराना भी अगर आपका कफ जम चुका है, इन उपायों से कोई नुकसान नहीं होएगा, आपको फायदा ही मिलेगा। और अगर पुराना कफ जमता है, बहुत ज्यादा ककार आपको आता है कि आप बार बार जैसे थूक आ रहा है, फेफड़ों में बहुत ज्यादा सूजन आ गई है, उसके लिए इन उपायों को थोड़े से टाइम करिए, आपको काफी आराम मिलेगा। तो तीसरे उपाय की तरफ बढ़ते हैं, वो है मसाज। जब भी हम बीमार होते हैं, सर्दी जुकाम होता है या फिर हमें बुखार आ जाता है, तो आप इस प्रकार से थोड़ी सी मसाज देने से बॉडी पर आपको काफी आराम मिलेगा। यहाँ पर एक मसाज ऑयल बनाएंगे, जिससे आप सीने पर अच्छे से मसाज देते हैं अगर, तो जो गरम गरम सेक लगेगा आपके फेफड़ों के यहाँ पर सीने में, वो आपके कफ को बिल्कुल परिवर्तित कर देगा, कफ जमने को बिल्कुल सही कर देगा। वो लेना है थोड़ा सा सरसों का तेल, उसमें अदरक को अच्छे से घिसकर डालना है, उसी में थोड़े से लहसुन को भी घिसकर डालना है। अगर आप 1 कटोरी ऑयल बना रहे हैं तो उसके अंदर आप 4 लहसुन की कली ले लीजिए और एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का ले लीजिए। उसे दोनों को उसमें डाल करके अच्छे से गर्म करना है तेल को। और जब आप सोते हैं रोज ही रात को, अगर आपको कफ की प्रवृत्ति बहुत ज्यादा है, तो इस ऑयल से आप सीने पर हल्के हल्के हाथ से मसाज दीजिए, जिससे कि सेक बनेगा, कफ जो जमा है वो बिल्कुल सही होने लगेगा। इसी ऑयल से आप पेट पर भी मसाज करिए, क्योंकि जब भी हमारे पेट से या फिर सीने से अगर कोई समस्या होती है और पीठ पर भी हम मसाज देते हैं, तो हमको काफी आराम मिलता है। इस ऑयल से आप हल्के हल्के हाथ से 2 बार मसाज कर लीजिए और उस पर फिर हवा मत लगने दीजिए। अगर आपका बहुत पुराना कफ जम चुका है, सर्दी जुकाम बहुत ज्यादा बनता है, इस मसाज के ऑयल से आपको काफी आराम मिलेगा और इससे कोई नुकसान भी नहीं होएगा। लेकिन ये बहुत ज्यादा गर्म ऑयल है, जैसे कि इसमें अदरक भी है और इसके अंदर लहसुन भी है, तो ये बहुत ज्यादा गर्म ऑयल हो जाता है। इसे ज्यादा गर्म होने के कारण आप इस बात का ध्यान रखें कि आप बिल्कुल ज्यादा गर्म ऑयल से मसाज ना करें, उसे गुनगुना रखें और फिर उससे मसाज दें। अगर छोटे बच्चे हैं तो बिल्कुल थोड़े से ऑयल से मसाज करिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को सरसों का तेल भी सूट नहीं होता है, जिसके कारण दाने निकल आते हैं। तो इससे आपको घबराना नहीं है, ये आपके कफ को बिल्कुल सही करेगा और आपकी जितनी भी अगर दर्द होता है सीने में या कहीं पर भी, तो उसे वो बिल्कुल सही कर देगा। आसान सा मसाज का ऑयल है, इसे आप रोज बना कर सकते हैं या फिर बना करके भी रख सकते हैं, लेकिन जब भी मसाज करें उसे थोड़ा गुनगुना करें। किसी को अस्थमा की शिकायत होती है तो भी इस उपाय को वो कर सकता है। नाक के अंदर उस ऑयल से आप थोड़ा सा मसाज कर लीजिए, कान के पीछे अच्छे से मसाज करिए, अपनी हथेलियों पर अच्छे से मसाज करिए, अपने सिर के इस जगह पे आप अच्छे से मसाज दीजिए। कफ की प्रवृत्ति जो है, सर्दी जुकाम ज्यादा बनता है, वो फिर बिल्कुल भी नहीं बनेगा। इन उपायों को पहले बहुत किया जाता था, लेकिन आजकल कोई सरसों का ऑयल लगाना पसंद नहीं करता। इसे लगाइए, गरम करके लगाइए, आपको काफी आराम मिलेगा, सारी कफ की प्रवृत्ति बिल्कुल सही हो जाएगी और इन उपायों को करने से आपको फायदा ही मिलेगा। व्यक्ति को कफ की प्रवृत्ति ज्यादा होती है, उसे ठंडे पदार्थों का सेवन नहीं करना है। यहाँ पर आप जितनी बार गर्म पानी पिएंगे उतना ही आपके लिए फायदेकारी रहेगा। तो आप गरम गरम सूप लीजिए, दालें खाइए, ज्यादा से ज्यादा प्रोटीन वाली चीजें खाइए, लेकिन कफ बने ऐसी चीजों का सेवन ना करें, जैसे कि दही का प्रयोग ना करें, अचार का प्रयोग ना करें, इमली का प्रयोग ना करें। अगर आप बिल्कुल स्वस्थ होना चाहते हैं तो कुछ परहेज तो आपको करने होंगे, तभी जाकर आपको आराम मिलेगा। क्योंकि एलोपैथिक की दवाई के अंदर परहेज नहीं करना पड़ता है, लेकिन वो कुछ समय के लिए ही आपको आराम देता है। और जो घरेलू नुस्खे होते हैं वो जड़ से उस चीज को ठीक करते हैं, लेकिन साथ में ही आपको परहेज अपनाने होते हैं। अगर आप परहेज करके और फिर इन उपायों को अपनाएंगे, योग करेंगे, मसाज देंगे और इस तरह से अपनी डाइट को आप रखेंगे, तो आप बिल्कुल स्वस्थ हो सकते हैं, जड़ से कफ बनने को बिल्कुल सही कर सकते हैं। फेफड़ों के अंदर बहुत ज्यादा कफ जमना सही नहीं होता है, ये आगे जाकर अस्थमा की शिकायत करता है, श्वास नली को बिल्कुल जाम कर देता है, आपको ऑक्सीजन की ज्यादा जरूरत पड़ने लग जाएगी और आगे और भी बहुत सारी समस्याएं हो सकती है। इसीलिए आप कोशिश करिए कि घरेलू नुस्खों को भी आप अपनाएं, तो ऐसे नुस्खे होने चाहिए जो आपको कोई नुकसान न पहुंचाए, आपको फायदा करे। और ये तीनों उपाय ऐसे हैं जो बिल्कुल नेचुरल है और प्राचीन है, आपको काफी आराम मिलेगा। अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो सबके साथ शेयर करें, वीडियो अच्छा लगने पर लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट जानकारी के साथ में। थैंक यू सो मच।